राम दोस्तों। और कैसे हो? आशा है कि सब अच्छे होंगे। आज हमारे पास ये डिज़ायर गाड़ी आई है। इसके हम ब्रेक पैड रिप्लेस करेंगे। तो ब्रेक पैड रिप्लेस करते वक्त हमने ये डिस्क की भी कंडीशन चेक करनी है। देख रहे हो ना आप, इसकी कंडीशन, ये लाइन नहीं पड़ गई है। अब हम इसके अंदर नए ब्रेक पैड डालेंगे ना तो ये ग्रिप अच्छी नहीं बनाएगी, क्योंकि ये लाइनें हैं। तो इसलिए आप इनको भी चेक करना ज़रूरी है ब्रेक पैड बदलते वक्त। तो हम इनको फेस करवा देते हैं अभी। ठीक है, वही हमने ये दोनों प्लेटें खोल ली हैं। अब देखो आप, देख रहे हो ना ये लाइनें, ये देखो ऐसे लाइनें बिल्कुल बहुत ज़्यादा हैं इसके अंदर, ये देख लो। और देखो ब्रेक पैड का भी क्या हाल हो गया, ये देख रहे हो ना, बराबर नहीं घिसे हुए हैं। ये देखो ये कैनी बन गई है। तो ये ग्रिप अच्छी करेगा ही नहीं जब तक ये लाइन रहेगी ना। तो हम ब्रेक मारेंगे तो ग्रिप अच्छी नहीं रहेगी इनकी। ये देखो, देख रहे हो ना, ये बिल्कुल प्लेन होनी चाहिए, लेकिन ये लाइन पड़ गई है इसके अंदर, तो ये इसलिए ग्रिप अच्छी नहीं होती इनकी। तो आपको भी ये नहीं है कि ब्रेक पैड ही बदल देने हैं। तो आपको अगर ये डिस्क ख़राब हैं तो आपको इनको फेस कराओ। अगर फेस कराने लायक नहीं बची हैं तो आप इनको चेंज करो। ब्रेक का मामला है तो आप इसके अंदर कोई रिस्क नहीं ले सकते। ठीक है, ब्रेक को ब्रेक की तरह काम करना है भाई, ये रिस्क की चीज़ें नहीं होती हैं। तो अब हम इनको फेस कराने ले जाते हैं, फेस करवा के लेके आते हैं, फिर दिखाते हैं आपको ये कैसी होनी चाहिए। ठीक है जी भाई साहब, ये फेस करा दिए। अब देख रहे हो ना, अब बिल्कुल भी लाइन ही नहीं है। तो ये अब भी अच्छी ग्रिप करेंगी, ब्रेक मारेंगे ना तो इसकी पकड़ है ना पहले से ज़्यादा होगी। ये देखो अब दोनों तो प्लेट बिल्कुल अच्छी होगी हैं, ये देखो। ठीक है, आपको भी ब्रेक पैड बदलते वक्त 3 चीज़ों का ध्यान रखना है। अब अच्छी तरह ब्रेक पैड इनके ऊपर बिल्कुल अच्छी पकड़ बनाएंगे। ठीक है, और है ना ओरिजिनल ब्रेक पैड डालने हैं आपने। ये देखो मारुति के जेन्युइन है ब्रेक पैड। देखो अब ये बिल्कुल घस चुके थे, पहले वाले थे, लाइन भी आ चुकी है उनके अंदर। ये देखो अभी नए ब्रेक पैड डल जाएंगे ना तो बिल्कुल अच्छी ग्रिप बनाएंगे। अगर हम ये फेस ना कराते तो ये है ना इनको जल्दी ख़राब करते, इनके अंदर लाइन पड़ जाती, लाइन ऐसे पड़ जाती जैसे इनके अंदर आई हुई है। ये देखो, देख रहे हो ना, ऐसे हो जाते ये, फिर पकड़ तो बनेगी नहीं ना। तो आपको भी ऐसे ही करना है। चलो अब इनको हम फिट करते हैं गाड़ी के अंदर। अभी फिट कर देंगे भाई। ठीक है, आपको भी ऐसे ही फेस करा के ना लगाने हैं ये, क्योंकि ब्रेकों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कभी मत करना। ये देखो नए ब्रेक पैड डाल दिए हैं। ये तो बिल्कुल ख़त्म थे ना, ये कितने इनकी थिकनिक देख रहे हो। और ये देखो, ये देखो, ये बिल्कुल ख़राब हो गए थे भाई। ठीक है, हमने नए ब्रेक पैड डाल दिए, ग्राइंड करवा दिए। अभी देखना ब्रेक बहुत अच्छे लगेंगे गाड़ी के। आपको भी ऐसे ही करना है दोस्तों। टाइट अच्छी तरीके करना है बोल्ट। ठीक है, अभी ये दोनों ब्रेक पैड हमने बदल दिए, दोनों साइड के। ठीक है, अभी गाड़ी को फिट करते हैं और रोड टेस्ट करते हैं। आपको भी ऐसे ही काम करना दोस्त।